बिम्बर में मुतवक्का सैलाब का खदशा। डिप्टी कमिश्नर मिर्जा अरशद महमूद जरार ने हंगामी बुनियादों पर नाला बिम्बर के 15 मकामात का दौरा किया। हंगामी इजलास तलब करके अलर्ट जारी कर दिया। मंगला वापटा हुक्काम मौसमियात और SDMA के मुताबिक 9 जुलाई हफ्ता और इतवार की दरमियानी शब 30,000 क्यूसेक का बड़ा सैलाबी रेला बिम्बर से गुजर सकता है। मसाजिद में ऐलानात का फैसला। तहसील व जिली सतह पर हंगामी कमेटियां तश्कील। सरकारी व निजी अमलाक की हिफाजत के लिए तमाम वसाइल बुरुकार लाने का फैसला किया गया।